ਦੁਨੀਆ ਭਰ ਵਿੱਚ ਵਸਦੇ ਪੰਜਾਬੀਆਂ ਵੱਲੋਂ ਪੰਜਾਬੀ ਮਾਂ ਬੋਲੀ ਦੀ ਪ੍ਰਫੁੱਲਤਾ ਲਈ ਉੱਦਮ ਕੀਤੇ ਜਾਂਦੇ ਨੇ। ਅਜਿਹਾ ਹੀ ਇੱਕ ਉਪਰਾਲਾ ਵਿਸ਼ਵ ਪੰਜਾਬੀ ਕਾਨਫਰੰਸ ਦੇ ਰੂਪ ਵਿੱਚ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। 5ਵੀਂ ਵਿਸ਼ਵ ਪੰਜਾਬੀ ਕਾਨਫਰੰਸ ਬ੍ਰੈਂਪਟਨ ਵਿਖੇ ਕਰਵਾਈ ਗਈ, ਜਿਸ ਵਿੱਚ ਵੱਖ ਵੱਖ ਦੇਸ਼ਾਂ ਤੋਂ ਆਏ ਬੁੱਧੀਜੀਵੀਆਂ ਅਤੇ ਲੇਖਕਾਂ ਨੇ ਸ਼ਮੂਲੀਅਤ ਕੀਤੀ। ਪੇਸ਼ ਹੈ ਰਿਪੋਰਟ। ਪੰਜਾਬੀ ਮਾਂ ਬੋਲੀ ਦੀ ਪ੍ਰਫੁੱਲਤਾ ਦੇ ਲਈ ਦੁਨੀਆ ਭਰ ਦੇ ਪੰਜਾਬੀਆਂ ਵੱਲੋਂ ਅਨੇਕਾਂ ਉੱਦਮ ਕੀਤੇ ਜਾਂਦੇ ਨੇ। ਅਜਿਹਾ ਹੀ ਇੱਕ ਉੱਦਮ ਵਿਸ਼ਵ ਪੰਜਾਬੀ ਕਾਨਫਰੰਸ ਦੇ ਰੂਪ ਵਿੱਚ 2009 ਵਿੱਚ ਅਜੀਤ ਵੀਕਲੀ ਅਖ਼ਬਾਰ ਦੇ ਬਾਨੀ ਦਰਸ਼ਨ ਸਿੰਘ ਬੈਂਸ ਵੱਲੋਂ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਸੀ, ਜੋ ਲਗਾਤਾਰ ਨਿਰੰਤਰ ਜਾਰੀ ਹੈ ਅਤੇ ਵੱਧ ਫੁੱਲ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਵੱਖ ਵੱਖ ਕੋਨਿਆਂ ਤੋਂ ਸੈਂਕੜੇ ਬੁੱਧੀਜੀਵੀ ਹੁਣ ਤੱਕ ਇਨ੍ਹਾਂ ਕਾਨਫਰੰਸਾਂ ਵਿੱਚ ਭਾਗ ਲੈ ਚੁੱਕੇ ਨੇ। ਪਿਛਲੇ ਦਿਨੀ 5ਵੀਂ ਵਿਸ਼ਵ ਪੰਜਾਬੀ ਕਾਨਫਰੰਸ ਬ੍ਰੈਂਪਟਨ ਦੇ ਰੀਕ੍ਰੀਏਸ਼ਨ ਸੈਂਟਰ ਸੈਂਚੁਰੀ ਗਾਰਡਨ ਵਿਖੇ ਸਫਲਤਾਪੂਰਵਕ ਸੰਪੰਨ ਹੋਈ। 3 ਦਿਨ ਚੱਲੀ ਇਸ ਕਾਨਫਰੰਸ ਵਿੱਚ ਪੰਜਾਬੀਆਂ ਦੀਆਂ ਸੰਸਾਰ ਪੱਧਰੀ ਮੁਸ਼ਕਲਾਂ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਹੱਲ ਉੱਪਰ ਪਰਚੇ ਪੜੇ ਗਏ। ਵਿਸ਼ਵ ਪੰਜਾਬੀ ਕਾਨਫਰੰਸ ਦੀ ਪੈਟਰਨ ਅਤੇ ਕਲਮ ਫਾਊਂਡੇਸ਼ਨ ਦੀ ਚੇਅਰਮੈਨ ਬੀਬੀ ਕਮਲਜੀਤ ਕੌਰ ਬੈਂਸ ਦੀ ਸਰਪ੍ਰਸਤੀ ਦੇ ਹੇਠ 3 ਦਿਨ ਚੱਲੀ ਇਹ ਕਾਨਫਰੰਸ ਯਾਦਗਾਰੀ ਹੋ ਨਿਬੜੀ। ਸਾਡਾ ਜਿਹੜਾ ਬਿਹੇਵੀਅਰ ਹੈ ਪੰਜਾਬੀਆਂ ਦਾ, ਉਹ ਇੱਕ ਫਰੂਟ ਅਤੇ ਵੈਜੀਟੇਬਲ ਦੀ ਦੁਕਾਨ ਵਾਲਾ ਹਾਲ ਹੈ। ਜੋ ਕੁਛ ਪਿਆ ਚਾਰ ਫੁੱਲ ਬਾਹਰੇ ਪਏ ਨੇ ਦਿਖਦੇ ਨੇ, ਦਿਖਾਵਾ ਅਸੀਂ ਬਹੁਤ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਉਸ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਕਿਹਾ ਸੀ ਬਿਨਾਂ ਖਰਚੇ ਤੋਂ ਤੁਸੀਂ ਵਿਆਹ ਕਰਨੀ ਹੈ, ਅਤੇ ਸੋਰਸ ਨੂੰ ਬੰਦ ਕਰਨ ਦੀ ਲੋੜ ਹੈ, ਆਪਣੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨਾਲ ਵੱਧ ਗੱਲ ਕਰਨ ਦੀ ਲੋੜ ਹੈ। ਇਹ ਜ਼ਰੂਰੀ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨੇ। ਥੈਂਕ ਯੂ ਕੈਂਪ ਸਾਹਿਬ। ਮੈਂ ਬੇਨਤੀ ਕਰਾਂ ਸਰਦਾਰ ਰਵਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਜੀ ਕੋਆਰਡੀਨੇਟਰ ਕੈਨੇਡਾ ਤੋਂ, ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਪਿਆਰ ਭਰੀ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ। ਮੈਂ ਤਾਂ ਕਿਉਂਕਿ ਸਾਰੇ ਹੀ ਸਾਡੇ ਨਾਲੋਂ ਤਾਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸਿਆਣੇ ਅਤੇ ਸਮਝਦਾਰ ਨੇ, ਸਾਡੇ ਪਰਚੇ ਪੜ੍ਹੇ ਜਾਣ, ਕਿਉਂਕਿ 10-10 ਪੇਜ ਦੇ ਪਰਚੇ ਲਿਖੇ ਆ, ਇੱਕ ਇੱਕ ਬੰਦਾ 3-3 ਘੰਟੇ ਵੀ ਪੜ੍ਹ ਸਕਦਾ, 3-3 ਘੰਟੇ ਵੀ ਬੋਲ ਸਕਦਾ। ਆਉਣ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਜਿਹਦੇ ਪਰਚੇ ਲਿਖੇ ਆ, ਉਹ ਆਪਦੀ ਗੱਲ ਇੱਕ ਵੱਡੀ ਕਿਤਾਬ ਦਾ ਸੰਖੇਪ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਦਾ ਦੱਸਣ। ਪਰਚੇ ਤੋਂ ਮਗਰੋਂ ਅਸੀਂ ਜਿਹੜੇ ਜਨਰਲ ਛਾਪਣਾ ਉਹਦੇ 'ਚੋਂ ਪੜ੍ਹੇ ਜਾਣਗੇ, ਹਰੇਕ ਕੋਲ ਉਹਦੀ ਕਾਪੀ ਪਹੁੰਚ ਜੂਗੀ। ਕੋਈ ਜ਼ਿਆਦਾ ਚੰਗਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਸਟੇਜ 'ਤੇ ਤਾਂ ਹਾਜ਼ਰੀ ਲੱਗਣੀ ਹੈ ਜਾਂ ਤੁਹਾਡੀ ਗੱਲਬਾਤ ਦੱਸੀ ਜਾਣੀ ਹੈ। ਮੈਂ ਬੇਨਤੀ ਕਰਾਂ ਡਾਕਟਰ ਇੰਦਰਜੀਤ ਕੌਰ ਗੋਲਡੀ ਨੂੰ। ਮੈਂ ਸਿਰਫ 2 ਗੱਲਾਂ ਹੀ ਕਰਨੀਆਂ ਨੇ। ਮੈਂ ਥੀਏਟਰ ਦੀ ਆਰਟਿਸਟ ਹਾਂ। ਇਸ ਕੈਨੇਡਾ ਫੇਰੀ ਮੈਂ ਪਿਛਲੇ ਸਾਲ 2017 ਵਿੱਚ ਵੀ ਆਈ ਸੀ, ਇਹਦਾ ਮੌਕਾ ਮਿਲਿਆ। ਇੱਥੇ ਵੀ ਮੈਂ ਸਾਰੇ ਜਿਹੜੇ ਥੀਏਟਰ ਦੇ ਆਰਟਿਸਟ ਨੇ, ਹੀਰਾ ਸਿੰਘ ਰੰਧਾਵਾ, ਨਾਰ ਸਿੰਘ ਔਜਲਾ ਜੀ, ਗੁਰਦੀਪ ਭੁੱਲਰ ਜੀ, ਜਸਪਰਜੀਤ ਗਿੱਲ ਜੀ, ਜਿਹੜਾ ਮੇਰਾ ਸਬਜੈਕਟ ਸੀ ਉਹ ਸੀ ਪ੍ਰਵਾਸੀ ਜੀਵਨ ਰੰਗ ਮੰਚ 'ਤੇ ਪੇਸ਼ ਕਰ। ਉੱਥੇ ਗਿੱਧੇ ਦੀ ਵਰਕਸ਼ਾਪ ਲਾਈ, ਮੈਂ ਅਟੈਂਡ ਕੀਤੀ, ਮਤਲਬ ਬੱਚਿਆਂ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਕੋਚਿੰਗ ਲਈ। ਕੈਨੇਡਾ ਦੇ ਬੋਰਨ ਪੰਜਾਬੀ 'ਚ ਬੋਲੀਆਂ ਸਿਖਾਈਆਂ, ਇਹ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸਮੱਸਿਆ ਸੀ, ਪੇਰੈਂਟਸ ਦੀ, ਕਿ ਸਾਡੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਪੰਜਾਬੀ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ। ਪਰ ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਕੇ ਉਸ ਸਮੱਸਿਆ ਦੂਰ ਕਰਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ। ਦੂਸਰੀ ਗੱਲ ਰਹੀ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਕੱਲ੍ਹ ਭੁੱਲਰ ਜੀ ਨੂੰ ਮਿਲ ਕੇ ਕਿ ਨਹੀਂ, ਥੀਏਟਰ ਜਿੱਦਾਂ ਪੰਜਾਬ 'ਚ ਹੋ ਰਿਹਾ ਉੱਦਾਂ ਹੀ ਅਸੀਂ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਔਰ ਕਰਦੇ ਰਹਾਂਗੇ। ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ। ਥੈਂਕ ਯੂ ਗੋਲਡੀ ਜੀ। ਇਸ ਕਾਨਫਰੰਸ ਦਾ ਐਤਕੀ ਜਿਹੜਾ ਅਸੀਂ ਸਬਜੈਕਟ ਟੋਪਿਕ ਅਸੀਂ ਰੱਖਿਆ ਸੀ, ਵਿਸ਼ਵ ਭਾਰਤ ਵਿੱਚ ਵੱਸਦੇ ਪੰਜਾਬੀਆਂ ਦੀਆਂ ਮੁਸ਼ਕਲਾਂ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਸੰਵਿਧਾਨ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਹੱਲ। ਸਾਨੂੰ ਬੜੀ ਖੁਸ਼ੀ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ ਕਿ ਇੰਡੀਆ ਤੋਂ, ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਤੋਂ, ਯੂਰਪ ਤੋਂ ਵੀ ਈਵਨ ਬੜੇ ਇੰਟਲੈਕਚੁਅਲ ਬੁੱਧੀਜੀਵੀ ਜੀਵ ਆਏ ਸਨ, ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਣ ਕੇ ਆਪਣੇ ਵਿਚਾਰ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਸਾਂਝੇ ਕੀਤੇ। ਸਾਂਝੇ ਨਹੀਂ ਕੀਤੇ ਬਲਕਿ ਅਸੀਂ ਹੁਣ ਇੱਕ ਪਲਾਨ ਅਸੀਂ ਇੰਪਲੀਮੈਂਟ ਕਰਾਂਗੇ ਤਾਂ ਕਿ ਮਨੁੱਖਤਾ ਦੇ ਭਲੇ ਦੀ ਖਾਤਰ, ਆਪਣੇ ਪੰਜਾਬੀਆਂ ਦੇ ਭਲੇ ਦੀ ਖਾਤਰ ਆਪਾਂ ਰਲ ਕੇ ਉੱਦਮ ਕਰ ਸਕੀਏ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਾਰੇ ਹੀ ਪੰਜਾਬੀ ਭਾਈਚਾਰੇ ਨੂੰ, ਬੇਸ਼ੱਕ ਅੱਜ ਤੁਸੀਂ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਤੋਂ, ਇੰਡੀਆ ਤੋਂ, ਪੰਜਾਬ ਤੋਂ ਜਾਂ ਇੱਥੇ ਹੋਰ ਕਿਸੇ ਖਿੱਤੇ ਤੋਂ ਆਏ, ਹੱਥ ਜੋੜ ਕੇ ਬੇਨਤੀ ਹੈ ਕਿ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਰਲ ਕੇ ਮੋਢੇ ਨਾਲ ਮੋਢਾ ਲਾ ਕੇ ਅਤੇ ਇਸਦੇ ਵਿੱਚ ਸਹਿਯੋਗ ਦੇਵੋ ਤਾਂ ਕਿ ਆਪਾਂ ਰਲ ਮਿਲ ਕੇ ਹੰਭਲਾ ਮਾਰ ਸਕੀਏ ਅਤੇ ਇਹ ਮਨੁੱਖਤਾ ਦੇ ਭਲੇ ਲਈ ਕੰਮ ਕਰ ਸਕੀਏ। ਤੁਹਾਡਾ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ। 5ਵੀਂ ਵਿਸ਼ਵ ਪੰਜਾਬੀ ਕਾਨਫਰੰਸ ਜਿਹੜੀ ਕਿ 28-30 ਜੂਨ ਨੂੰ ਹੋ ਰਹੀ ਸੀ, ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਇਸ ਵੇਲੇ ਵੱਖਰੇ ਵੱਖਰੇ ਮੁਲਕਾਂ ਤੋਂ ਡੈਲੀਗੇਟ ਆਏ ਹੋਏ ਆ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਪਾਕਿਸਤਾਨ, ਇੰਡੀਆ, UK ਔਰ ਅਮੈਰੀਕਾ ਤੋਂ, ਔਰ ਆਸਟ੍ਰੇਲੀਆ ਵਾਲੇ ਵੀ, ਔਰ ਸਾਡੇ ਕੈਨੇਡਾ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕਲ ਉਹ ਵੀ ਬੁੱਧੀਜੀਵੀ ਭਾਗ ਲੈ ਰਹੇ। ਔਰ ਸਾਨੂੰ ਬੜੀ ਖੁਸ਼ੀ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਇੱਥੇ ਪਰਚੇ ਪੜ੍ਹੇ ਗਏ ਆ, ਔਰ ਉਹਦੀ ਜਿਹੜਾ ਵਿਸ਼ਾ ਸੀ ਨੈਤਿਕਤਾ, ਅਤੇ ਅੱਜ ਇੱਥੇ ਵਿਸ਼ਾ ਸੀ ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਪਰਦੇਸੀਆਂ ਨੂੰ, ਪ੍ਰਦੇਸ਼ ਵਿੱਚ ਆ ਰਹੀਆਂ ਮੁਸ਼ਕਲਾਂ 'ਤੇ ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ ਹੋਈ ਆ, ਉਹਦੇ ਲਈ ਕਾਫੀ ਵਧੀਆ ਵਿਚਾਰ ਡਾਕਟਰ SS ਗਿੱਲ ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਆਪਣੇ ਇਸ ਵੇਲੇ VC ਵੀ ਆ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਵੀ ਵਧੀਆ ਵਿਚਾਰ ਦਿੱਤੇ ਆ। ਔਰ ਸਾਨੂੰ ਉਮੀਦ ਆ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਅਸੀਂ ਸਾਡਾ ਛੋਟਾ ਜਿਹਾ ਯਤਨ ਆ, ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਕਾਫੀ ਕੁਛ ਨਾ ਕੁਛ ਸੁਨੇਹਾ ਸਾਡੇ ਜਾਏਗਾ। ਜਿਹੜਾ ਲੋਕ ਟੁੱਟਦੇ ਜਾ ਰਹੇ ਆ ਪੰਜਾਬੀ ਤੋਂ, ਔਰ ਪੰਜਾਬੀ ਦੀ ਗੱਲ ਹੋਈ ਆ, ਪੰਜਾਬੀ ਮਾਂ ਬੋਲੀ ਦੀ ਗੱਲ ਹੋਈ ਆ, ਔਰ ਨਸ਼ਿਆਂ ਦੀ ਗੱਲ ਹੋਈ ਆ, ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਪ੍ਰਵਾਸ ਵਿੱਚ ਰਹਿੰਦੇ ਹੋਏ ਜਿਹੜੀਆਂ ਮੁਸ਼ਕਲਾਂ ਇੱਥੇ ਆ ਰਹੀਆਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਹੋਈ ਆ। ਔਰ ਉਮੀਦ ਆ ਕਿ ਇਸ ਜਿਹੜਾ
इन्ना 3 दिन तो जिहड़ा असीं कर रहे हैं कुछ ना कुछ इहदा मैसेज जिहड़ा कर जाऊगा जी। मेरा परचा सीगा कि नशा जिहड़ा हैगा वह शरीर नूं बॉडी सोल एंड माइंड उहनूं किद्दां इंपैक्ट करता है। कि कॉन्फ्रेंस के बारे इन्हां दे जिहड़े विशे सीगे बहुत ही महत्वपूर्ण ते जिहड़ियां लोगों की आम जिंदगी है उहदे नाल जुड़ के सीगे और सारे ही विद्वानां ने बहुत ही निठ के बहुत ही खोज भरपूर जिहड़े परचे सीगे वह सांझे कीते। तो मैनूं पूरी उम्मीद आ कि साढ़े सारे जिन्ने डेलीगेट्स आए ने उन्होंने बहुत ही वधिया महसूस किया होगा, सारा ही ट्रीटमेंट जिन्ना प्रोफेशनल ट्रीटमेंट मिलिया सारे नूं, पर उस तो इलावा जिहड़े साडी कम्यूनिटी आ जिन्होंने अटेंड किया वह जरूर ही एक बहुत वधिया मैसेज इस कॉन्फ्रेंस विचों लैके घरां दे विच जाके वधिया पॉजिटिव चेंज जिहड़ी अपनिया परिवारों में लियाउणगे ते यही सब तो वड्डा बेनीफिट इस कॉन्फ्रेंस नूं अटेंड करन दा रहा। धन्यवाद। 5वीं विश्व पंजाबी कॉन्फ्रेंस जिसका विषय पंजाबियों दे संसार विच समस्यावां, यह कॉन्फ्रेंस के बहुत सारे सार्थक सिक्के सामने आने की उम्मीद है क्योंकि इस कॉन्फ्रेंस के पंजाब तो वह बुद्धिजीवी तो दुनिया भर तो वह बुद्धिजीवी आए हैं जिन्हों को एक लंबा तजर्बा से जिमें संत बलबीर सिंह सीचेवाल, सुखपाल सिंह ते डॉक्टर शिवेंद्र सिंह गिल वाइस चांसलर, उन्होंने बहुत सारे सार्थक अजिहे सुझाव पेश किए हैं जिन्होंने सोसायटी बहुत वड्डी चेंज आ सकती है, भाषा के बहुत वड्डी चेंज आ सकती है। मैं महसूस करदा कि कनेडा की यह कॉन्फ्रेंस अपने आप दे विच एक मील पत्थर है। बहुत बहुत धन्यवाद। मैं इस कॉन्फ्रेंस में पहली बार मैं 5वीं विश्व पंजाबी कॉन्फ्रेंस जी है उधर पेपर एज ए पेपर प्रजेंटर शामिल हुई हाँ। मैं इतने आके बहुत ही वधिया लगा है तो मैं अपने विचार तीजी पीढ़ी जी है यानी कि जोड़े बच्चे इतने स्टडी वीज़ा पर आते हैं जोड़े बच्चे इतने जंपल हैं मैं उन्होंने बारे अपने विचार जोड़े ने इस सभा के साझे किए हैं। तो मैं पूरी उम्मीद है कि अजैब सिंह चट्ठा जी मेरे इन्ह विचार तो सहमत हो अगली बार मैं इतने मुद्दा रखा है कि उन्होंने बच्चों भी इस सभा के इस कॉन्फ्रेंस के शामिल किया जाए ताकि वह भी इन विचार सुन के पंजाब पंजाबी तो पंजाबीयत के नाल जुड़ सक। अज इस 2019 की इस कॉन्फ्रेंस ने बहुत ही खुशियां दित्तियां ने और बहुत ही खुश हाँ मैं कि सारियां इन्होंने इकट्ठा कर दिता एक प्लेटफार्म से और सब नूं बोलन की तौफीक दी है कि वो अपने अपने विचार सांझे करन। ते अज ये देख के कि इस मल्टीकल कल्चर दे विच सारे असी इकट्ठे हैं और अपने अपने योगदान असी पा रहे हैं और बहुत अच्छी गल है। तो ये बदकिस्मती है कि साड़ी जिहड़ी वंड होई सी उस तो बाद असी एक दूसरे नूं नहीं मिल सकते सी या हुकूमतां ने कुछ इस तरह का आचार किए सी, लेकिन इत्थे आ के इस कॉन्फ्रेंस ने सानू एक दूसरे नूं मिला दिता है। तो इस तरह मिलाया है कि लिखे दे किस्मत दे लिखे दुखां नूं हुण सबना दे नाल सहने आ, इंज वखरे वखरे उड़ने आ पर इको टाणी बहने आ, असी पंजाब दे वासी आ लै अपनी अपनी बहने आ, हुण दूर दिया इन्हां देशां विच सा एक दूजे नाल लैने आ। तो बड़ी खुशी होंदी है कि इस जगह पर आके असी एक दूसरे को अपने दुख सुख हल्के कर लैने हैं और मिल के ये सारे काम हो रहे हैं और बहुत बहुत शुक्रिया जी। फिर भी मेरी तरफों बहुत बहुत बधाइयाँ और खास करके चट्ठा साहब नू बहुत बहुत मुबारक होए जी। वर्ल्ड पंजाबी कॉन्फ्रेंस जी 5वीं लड़ी सो कलम फाउंडेशन पोपा और अंटारियो फ्रेंड क्लब वालों ये हो रही है और जिन्हें भी साढ़े भैन भरा वधिया विद्वान सज्जन दुनिया भर तो आए हैं, भारत पंजाब तो, पाकिस्तान तो, इंग्लैंड तो, अमेरिका के वख-वख शहरों तो, कनेडा के वख-वख शहरों तो सारे असं जीएं कहने और गुरु साहब की कृपा के नाल ये जो बहुत वधिया सक्सैसफुल हो रहा वा और जो पंजाबी भाईचारे दी समस्यावां सन समस्या सन साडियां पंजाबी मां बोली दियां उसनों हल करने के लिए और उसनों किस तरह ही वधिया तरीके दुनिया भर के प्रचार सकते हैं। सो आस करते हैं कि आने वाले समय के वधिया सार्थक हल निकलणगे तां कि साड़ी जो मां बोली है होर वध फुल सके और दुनिया भर के जिहड़ी 11वीं थां दे उत्ते जिहड़ी पंजाबी बोली है ये होर अपनी तरक्कियां नूं करे और गुरु साहब कृपा करन विदेशों के बहुत चंगी तरह प्रफुल्लित हो रही है। मेन हल जिहड़ा है पंजाब दा है कि पंजाब दे लोक जिहड़े हन वो अपनी मां बोली नूं भुलदे जा रहे हन। सो असी कोशिश कर रहे हैं कि उन्होंने वध तो वध जोड़िया जाए जी। वाहिगुरू जी का खालसा वाहिगुरू जी की फतह। ये 3 दिनों की कॉन्फ्रेंस जी 28, 29 ते 30 अज इहदा अखीरी दिन वा समापन है लेकिन बहुत कामयाब हुई है और देश तो विदेशों तो जिहड़े साडे मेहमान आए ने बहुत ही पढ़े लिखे इंटलैक्चुअल वाइस चांसलर एंड ADGP
ते होर बड़े बड़े वड्डे अहुदियां ते SSP रैंक दे और इस तों भी इलावा जिहड़े लिखारी पोएट ते होर बहुत ही सुगड़ सियाने व्यक्ति इत्थे आए ने उन्हां दा बड़े अच्छे ढंग नाल सन्मान किया गया उन्हां दा बहुत वधिया इंतजाम किया गया और ये कॉन्फ्रेंस एक मील पत्थर बन के उभरी है और ये पंजाबियों दी जिहड़ियां मुश्किलां ने दुनिया भर च उन्हां दे उत्ते डिस्कस किया गया और मां बोली पंजाबी नूं महत्ता देने लई कनेडा च जिहड़ी कि अगे ही नंबर 3 दी लैंग्वेज इंग्लिश फ्रेंच एंड तीजे नंबर ते जिहड़ी पंजाबी बोली जांदी है कनेडा च इहदा अगों इहनूं होर वधाउण लई इहनूं होर कामयाब करन लई उपराले किए जाणगे और बड़े अच्छे ढंग दे नाल इह सारा प्रोग्राम चलिया ते साडे चेयरमैन जिहड़े ने अजैब सिंह चट्ठा वो बहुत अच्छे सुगड़ सियाने साडे साथी ने और उहदे नाल साडी जिहड़ी टीम है सारिआं ने रल के बहुत वधिया काम किया और मेरे वर्गे आदमी ने भी जिहड़ा कि एक मल्टी कल्चर ऑर्गनाइजेशन द काउंसल ऑफ हैरीटेज एंड इंटरनेशनल पीस का चेयरमैन है जिहड़े कि साडी मल्टी कल्चर ऑर्गनाइजेशन है जिहड़े सब धर्मां दे लोकां दे नाल मिल के चलदी है और हुण सानूं भी इहदे विच काम करन दा माण मिलिया और बड़ी वधाई आ और मीडिया नूं ये मेरे साथी बहुत पुराने साथी ने और ये बहुत काम करते इन्हें जो साडा माण वधाया इत्थे आ के और सानू मीडिया दे विच अगे सारी कवरेज दे के साडा बड़ा माण वधाया इन्हां दे असीं तह दिलों धन्नवादी हाँ। पंजवीं विश्व पंजाबी कॉन्फ्रेंस के उपर पंजाबियों नूं दरपेश मुश्किलां ते उन्हां दे हल बारे गल करना चाहुंदी हां। वैसे तो जिंदगी दे हर मोड़ ते मुश्किलां जुदा जुदा हुंदियां आ। बचपन विच खेड खिलौने ते जवानी विच हुसन इश्क ते अदा ते बुढ़ापे विच सिर्फ खुदा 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 खुदा। बुढ़ापे दा संताप हंडाउंदियां इत्थों दियां बजुर्ग रूहां कदी कोई उन्हां कोले बैठ के देखे तो उन्हां नूं पता लगेगा कि वह किन्ना कु संताप हंडा रहियां हन। पिछे जा नहीं सकदियां ते जिहड़े पिछले है वह उन्हां दी उड़ीक दे विच। मेरी एक कविता है जी, सुन मखणा कल बुढ़ी एक गली च मर गई, घाऊ माऊ जिहा मेरा चित है, पता नहीं कि मैनू कर गई। और इहदे चेंड ते उह कहिंदी है कि एक वारी तूं मिल जा मैनू, इह मेरी आखरी मत है, हुण कबरां हुण विच कबरी हुण मेरी लत है, मुड़ के माँ नहीं मिलनी, यही मेरी आखिरी मत है। लेकिन बच्चा नहीं जा पाता तो फिर बच्चा रोंदा है उहदे वियोग विच ते कहिंदा है हुण फिक्र किसे नहीं करने, ना हुण फिक्र किसे ने करने, ना हथ सिरां ते तरने। मैं दसना चाहुंदी हाँ कि पहला भी चार कॉन्फ्रेंस होईयां सीगियां, जिहड़ी 2017 दी कॉन्फ्रेंस सीगी उहदे विच नैतिकता दा विशा सीगा जिहदे ते बहुत ही वड्डा काम होया ते हंगारा भी चंगा मिलिया ते पंजाब दे विच भारत विच भी सारे स्कूलां कॉलेजां च नैतिकता दीआं किताबां लाईआं। ते 2019 दी जिहड़ी कॉन्फ्रेंस आ इहदे विच असीं इक अहम विशा चुणिया सीगा कि साडीआं समस्यावां ते असीं सारे बुद्धिजीवी जिहड़े आए उहनां नूं इह कहिआ कि साढ़े को समस्या नहीं लैके आनी तो इन के हल भी लभ के लियाने ने। तो सारिया ने 3 दिन तो पेपर पढ़ रहे हैं, बहुत वधिया हंगारा मिले उन्होंने जिते समस्यावान का वर्णन किया नाल ही उन्होंने हल भी लभ के लियाए ने। तो असं ये कहना चाहते सी कि साड़िया पंजाब भारत दीआं समस्यावां वखरियां ने ते जिहड़ियां साडियां कनेडा दीआं समस्यावां वखरियां ने। जिहड़ियां पंजाब दे विच साडियां समस्यावां जिवें भरूण हत्या हो गई, दाज दी समस्या हो गई, जिवें किसान दीआं खुदकशियां हो गईआं ते जिवें लोकां नूं जॉब नहीं मिलदी ते उत्थे दे बच्चे विदेशां दा रुख कर रहे ने, इदां साडियां कनेडा दीआं भी समस्यावां ने। इत्थे काफ़ी परिवारां नूं भी कई वारी 7-7 दिन जिहड़े ने मां प्यो भी नहीं मिलदे बच्चियां नूं भी, क्योंकि नौकरी पेशा इदां दा इत्थे दी जिंदगी इन्नी तनावपूर्वक आ के काम किए बिना इतने गुजारा नहीं होंगे। तो कई बार इतों भी कई बार समस्यावान जड़ियाँ है वो शुरू हो जाए जी। असं ये कहना चाहते कि हाँ जे माँ बोली भुल जाऊँगे तो कखा वागू रुल जाऊँगे। तो ये जी कॉन्फ्रेंस आहलिया कॉन्फ्रेंसा भी डूगी छाप छड़ गई। सारी ऑर्गेनाइजिंग कमेटी का बहुत बहुत धन्यवाद तो बहुत बहुत चमकौर सिंह जी थोड़ा भी धन्यवाद जेडे कि सानू हर वेले कवर कर दे, बहुत धन्यवाद जी। मैं चंगा लग रहा क्योंकि जिथे साडा सारा पंजाबी भाईचारा साडिया दरपेश समस्यावान जिहड़ियां ने उन्हां ते फिक्र कर रहा, उन्हां बारे चिंतित है और उहदे नाल दी नाल ही जिहड़े वख-वख बुलारे ने
अपने अपने फील्ड में एक्सपर्ट ने वो उन्होंने सोल्यूशनस बारे भी काफ़ी भरपूर चर्चा कर रहे हैं। सो यही इस कॉन्फ्रेंस का वड्डा हासिल है कि पंजाब प्रति पंजाबीयत प्रति और पंजाबी जिहड़ा सभ्याचार है उहदे प्रति इस कॉन्फ्रेंस विच फिक्र दा बड़ा भरपूर इजहार होया। बहुत धन्नवादी हाँ असीं। ठीक है, कमियां पेशियां रह जांदियां ने, उम्मीद है आने वाले समय में होर वधिया ढंग नाल इह कॉन्फ्रेंस मैनेज भी की जा सकेगी और जिहड़े विशे ने उहनां ते होर ज़्यादा ठीक ढंग नाल केंद्रित रूप में जिहड़े विचार ने वो हाईलाइट किए जा सकणगे। मैं बहुत बहुत धन्नवादी हाँ, खास तौर पर मीडिया का भी। मैं देख रहा कि बहुत ही मेहनत नाल मीडिया जो है सारी कवरेज कर रहा और साडे विचार जिहड़े ने वो जिथे जिथे दर्शक देख रहे ने जां सुन रहे ने उन्हां नाल सांझे करन विच साडा बहुत ज़्यादा सहयोग भी दे रहा। बहुत बहुत धन्यवाद है। चढ़दी कला पंजवीं विश्व पंजाबी कॉन्फ्रेंस में मेरी ये दूसरी फेरी है और बेहतरीन कॉन्फ्रेंस है अपने जहो जलाल ते आ और बहुत वधिया और पंजाबी कम्यूनिटी दी समस्यावां और पंजाबी कम्यूनिटी के जिहड़े चंगे पक्ष आ और पंजाबी कम्यूनिटी के जिहड़े माड़े पक्ष आ उन्हां दे उत्ते निठ के जिहड़ी चर्चा वा इस कॉन्फ्रेंस दा दे विच कीती गई आ और वेखो अज शाम नूं किहड़े किहड़े मते जिहड़े ओह पास कीते जाणगे इस कॉन्फ्रेंस दे विच। पंजाबियां दी जिहड़ी पॉजिटिविटी आ, मैनूं लगदा है कि हर बंदे दे अंदर माड़े ते चंगे पक्ष दोनों ही हुंदे आ पर सानूं अपनी जिहड़ी पॉजिटिविटी आ उहनूं वधाउणा चाहीदा है क्योंकि तारीफ़ की चाह तो नकामों की फितरत होती है, तारीफ़ की चाह तो नकामों की फितरत होती है। काबिल और हुनरमंद के तो दुश्मन भी कदरदान होते हैं, काबिल और हुनरमंद के तो दुश्मन भी कदरदान होते हैं। सो अपनी काबिलियत इन्नी पैदा कर लो कि हर बंदा जड़ा वा वो पंजाबियां नू पॉजिटिविटी के पक्षों जाने ना कि साढ़े किसी माड़े पक्ष तो सानू जाणिया जाए। बाकी समस्यावां आउंदियां ने, हर जगह पर समस्यावां ने पर उन्हां दे हल जड़े आ समाधान जड़े आ पंजाबियां दी क्वालिटी आ कि बहुत छेती उहदे चों बाहर निकल आउंदे आ। धन्नवाद। मैं इत्थे भारत तों इत्थे आई हाँ पंजवीं विश्व पंजाबी कॉन्फ्रेंस अटेंड करने वास्ते और इतने मैं पेपर पढ़िया है और ये तो इस कॉन्फ्रेंस के पंजाब दे विच पंजाबियों नू विश्व दे विच समस्यावां आ रही ने उन्हां दा समाधान उन्हां समस्यावां दे बारे गल की गई है और बहुत ही सक्सैसफुल ये कॉन्फ्रेंस जी रही है। ये पंजाबी जिहड़े ने हर थां जांदे ने ते उत्थे हर थां जिहड़ा ने उह छा जांदे ने ते जेकर पंजाबियों नू जो समस्यावां आ रही ने उन्हां दे प्रति इन्हां ने बहुत वधिया तरीके दे नाल हर एक मैंबर ने जिहड़ा सीगा उन्हां समस्यावां दे हल नू भी कीता ते ये जिहड़ी कॉन्फ्रेंस है ये बहुत ही सक्सैसफुल रही है। चढ़दी कला टाइम टीवी लई टोरंटो तो चमकौर माछीके की रिपोर्ट।